नमस्ते, आप सब कैसे हो। मैं आ गया हूँ फिर से मेरी रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350 की इंजन साउंड कैसा है इसका वीडियो लेकर। मैं आज आया हूँ वेस्ट बंगाल की एक हिस्टोरिकल प्लेस मुर्शिदाबाद टाउन के अंदर। आप जो पीछे बिल्डिंग देख रहे हो ये है दक्षिण दर्जा। बहुत ही प्यारा शहर है मुर्शिदाबाद, आप लोग ज़रूर घूमने आना। ये देखिए रॉयल एनफील्ड की लोगो। अभी मैं आप लोगों को जल्दी से न्यू क्लासिक 350 की चारों तरफ का लुक दिखा देता हूँ। मेरे बाइक का डिलीवरी वीडियो और 30 दिन के बाद गाड़ी का फुल रिव्यू वीडियो मेरे चैनल पर अवेलेबल है बंगाली वर्सन में। अगर आप लोग हिंदी वर्सन में इस गाड़ी का फुल रिव्यू चाहते हैं तो कमेंट करके बताओ। तो चलिए आप लोगों को अब इंजन साउंड सुना देता हूँ विथ ओरिजिनल साइलेंसर। रॉयल एनफील्ड का सिग्नेचर साउंड दुक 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 सुनने का मज़ा ही कुछ अलग है। न्यू क्लासिक के अंदर सब लाइट्स भी अब एलईडी हो गया है। अभी आप लोग एलईडी लाइट्स का पावर भी देख लीजिए, बहुत ही अच्छा एलईडी लाइट है, अंधेरे में बहुत ही अच्छा दिखाई देता है। अभी मैं थोड़ा सा थ्रॉटल देता हूँ, आप लोग आवाज़ सुनो। बहुत ही प्यारा सा साउंड है। इस बाइक के अंदर वाइब्रेशन ख़त्म हो गया है, आप लोग बहुत ही स्मूथ राइड कर सकते हैं। बहुत ही जल्द इस बाइक का फर्स्ट सर्विसिंग वीडियो इस चैनल के अंदर आएगा, तो आप लोग जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस बाइक के लिए एक लाइक तो बनता ही है, तो आप लोग जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दो। और आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइए, और अपनी हर दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। बहुत ही जल्दी पहाड़ों में राइड करने जाऊंगा इस बाइक के साथ, तो आप लोग अगर वीडियो मिस नहीं करना चाहते तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत ही जल्दी आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगा, तो आप लोग अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए। बाय बाय।